बैक टू माई चैनल, दिस इज़ डीजे ZQ। जी हाँ दोस्तों, एक क्विक साउंड टेस्ट रिव्यू करते हैं आज। एक स्टीरियो असेंबल्ड एम्पलीफायर के साथ दो सोनी के स्पीकर्स मैंने यहाँ पर अटैच किए हुए हैं। ये जो स्टीरियो एम्पलीफायर आप देख रहे हैं, ये 4 चैनल आउटपुट एम्पलीफायर है। 8 ohms ईच मैक्सिमम इम्पिडेंस सपोर्ट करता है। ये बिल्ट इन USB ब्लूटूथ फीचर है, इसमें रिमोट के साथ आ जाएगा। एंड काफ़ी पंपिंग साउंड होता है इसमें। तो देखते हैं कैसा रिस्पॉन्स आता है सोनी के स्पीकर्स का इस स्टीरियो एम्पलीफायर के साथ। एक डेमो वीडियो में अभी आपको देने जा रहा हूँ। I see the light inside you, brighter than the sky. This song कैसा लगा ये डेमो वीडियो आपको? कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, एंड बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशंस एंड अपडेट्स मिलते रहें। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि हमारे वीडियोस की जो इन्फॉर्मेशन है और जो सिस्टम अवेलेबिलिटी है वो आप तक पहुंच सके, और आप इन विंटेज सिस्टम्स को एक न्यू एज पे जो है इंजॉय कर सके। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग डीजे ZQ।